फ्रेंड नमस्ते, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। तो आज हम लोग आए थे लोकेशन पे वीडियो बनाने। गिर भी गए, साड़ी फंस गई, गिर गए। बहुत हंसी आ रही थी। साथ में है हमारी कैमरामैन। तो आप लोग को दिखा रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। बहुत दिनों के बाद देखने को मिल रहा है ये सब। हरियाली, हरा हरा भरा खेत। हरा भरा बहुत अच्छा लगता है। साड़ी यो फट जाइए आज हमार कान की ताकत हो। भोसड़ी वाला चचवा है का हो कहां हो, देखो कुल ताकत है मुंह से। चलो तो सॉरी, गलती से कुछ मुंह से निकल गया। हम देखे नहीं, कैमरा चालू है। बंद कर दिए थे लेकिन चालू था, हमको नहीं पता था, इसके लिए सॉरी। तो हम इतना दूर आए हैं वीडियो बनाने के लिए पैर दर्द अपने रूम पर से, क्योंकि आप लोग बोलते थे कि बैकग्राउंड बदल करके वीडियो बनाइए, तो बदल के बना रहे हैं। देख रहे हैं आप लोग सपोर्ट करते हैं कि नहीं। तो यहाँ वीडियो बना रहे हैं, बहुत लड़की लड़के ताक रहे हैं, सभी लोग हंस रहे हैं। इसलिए नहीं कहीं जाने का मन करता है बाहर वीडियो बनाने का। चाची के खेत में वीडियो बनाने गए थे, चाची के खेत में। चाची डांटने लगी पता नहीं किस भाषा में बोल रही थी, भाषा भी नहीं समझ में आ रहा था। बहुत गुस्सा आ रहा था, मन करता ढकेल दी। क्या बोलते हैं जी, रिस्पेक्ट किए हैं क्योंकि उनके खेत में वीडियो बनाए थे ना, इसलिए। नहीं तो कहती चोरी भी ऊपर से सीना चोरी इसलिए कुछ बोले नहीं। वीडियो बना रहे हैं ना, बहुत सारे बच्चे आ रहे हैं। धीरे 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 आ रहे हैं। देख रहे हैं क्या हो रहा है। लड्डू वड्डू बट रहा है ना यहाँ पे। अभी बाटेंगे, लेकर आए हैं 1 किलो। मन करेला कि चप्पलवा निकाल के मारी। हमारा कैमरा अच्छा नहीं है, इसलिए बाहर नहीं वीडियो बनाने जाते हैं। मोबाइल लेंगे तब बाहर जाएंगे। तो आप लोगों को पता है क्या है? हमको तो पता है, सरसों का फूल है। बहुत दिनों के बाद देखने को मिल रहा है। आपने तो कभी देखा नहीं होगा। आप लोग देखे हैं कि नहीं, कमेंट में बताना, गलत कमेंट मत करना। तो हम लोग देख लीजिए, नीचे बैठकर वीडियो बना रहे हैं। इनको देखिए, इनके लिए पहाड़ आज बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि खेत में आए हैं। मौसम सुहाना है एकदम। उधरियन लौकता नहीं वजह से कुहेसा तो आप लोगों से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करिए, ताकि हम भी आगे बढ़ के कुछ कर पाएँ। और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करिए, जैसे सभी लोग को करते हैं। सभी लोग तो बड़ा बड़ा यूट्यूबर बन के नौटंकी कर रहे हैं। पता नहीं कब नौटंकी बंद होगा, आप लोगों को तो पता ही होगा। अपने हस्बैंड जिसे बोलते थे बहुत दिनों से चलिए चलिए, नहीं जाते थे, आज लोकेशन बता दिए, अपने नहीं आए। 2-3 लोग हम लोग आए हैं। अब वीडियो बनाकर तब जाएंगे। अच्छा अच्छा वीडियो आप लोग प्लीज़ सपोर्ट करिएगा। हमारे मौसा जी रहते हैं ना, उनसे बहाना करके आए हैं कि हम लोग जा रहे हैं मार्केट में। वो बोले हैं ठीक है जाओ, लेकिन हम लोग खेत में आए हैं सबसे बड़ा मार्केट जानेंगे ना, तब फिर देखिए क्या होता है। तो बहुत अच्छा लग रहा है, जाने का मन नहीं कर रहा है रूम पर। आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। ये फूल है, अपने कैमरामैन को प्रपोज करेंगे आज इसी फूल से। तो ये वीडियो हमारा फुल मस्ती वाला वीडियो है। आप लोग गलत कमेंट मत करिएगा, क्योंकि कुछ भी बोल दिए हैं इसलिए। तो आइए देखिए, इसी में अधूरा के गिरे हैं, पता नहीं क्या लगा है, गिरे धम्म से सारा फैशन बिगड़ गया। तो अब हम लोग जा रहे हैं घर। कान की ताकत देखा था नहीं तो बनावत रहा। तो हम लोग अब जा रहे हैं घर, वीडियो बन गया है। देखते हैं आप लोग सपोर्ट करते हैं कि नहीं। बहुत लोग बोल रहे थे कि बैकग्राउंड बदल कर वीडियो बनाइए,
तो आज बदल दिए हैं, देखते हैं। तो यहाँ पर सरसों की खेती ज़्यादा है और कुछ नहीं है, थोड़ा बहुत गेहूँ है, देख लीजिए आप लोग। अच्छा मोबाइल ले लेंगे तब आएंगे वीडियो बनाने बाहर, तब वीडियो बनाएंगे। इस मोबाइल से अच्छा नहीं आता है बाहर, इसीलिए नहीं बनाने का मन करता है बाहर वीडियो। तो ये हमारा फुल मस्ती वीडियो है, आप लोग गलत कमेंट मत करना प्लीज, रिक्वेस्ट कर रहे हैं। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।